यह है डॉक्टर प्रवीण सोनी। जहरीली कफ सिरप से 16 बच्चों की मौत के मामले में जब प्रवीण सोनी को कोर्ट से जेल ले जाया जा रहा था, तो वो लोगों से हाथ मिला रहा था, हंसता हुआ जा रहा था। जिस कोल्ड्रिप कफ सिरप को इस डॉक्टर ने बच्चों को प्रेस्क्राइब किया था, उससे 16 बच्चों की मौत हो चुकी है, लेकिन डॉक्टर के चेहरे पर इस बात का कोई मलाल नजर नहीं आ रहा था। डॉक्टर प्रवीण सोनी को पुलिस ने शनिवार देर रात हिरासत में ले लिया था और सोमवार को कोर्ट में पेश किया, जहां से कोर्ट ने उसे 9 अक्टूबर तक जुडिशियल कस्टडी में भेज दिया। उनसे रिलेटेड जो भी चीज़ थी 3 दिन उनसे पूछताछ करके सारी कार्रवाई की जा चुकी थी, जो उनसे सीजर मेमो पे और